हज़रत दीन ऐसे नहीं फैलेगा जैसे हम फैला रहे हैं दीन पता कैसे फैलेगा हदीस सुनिए कि आका करी मरे ही सला तो वसलाब आप सहने मक्का में हरम शरीफ में बैठे हुए हैं और एक बच्चा यदिम गैर मुस्लिम मुसलमान नहीं गैर मुस्लिम। बाप फौत हो गया घर में फाका था उसकी माँ ने उसे रोका कि बेटा किसी से मांगने ना जाना, किसी से ना मांगना जो भी होगा बेहतर होगा वो जिन खुदाओं को पूछते थे उनका कहते थे वो हमारे लिए अच्छा करेंगे तो वो शोर की सीढ़ियाँ चढ़ रहा था अभी जवान हो रहा था तो वो अपनी माँ के रोकने के बावजूद भी अपने चचा के पास गया और जाकर बोला कि चचा घर में हालात बड़े ख़राब हैं खाने पीने को कुछ नहीं है कुछ दे दे हमें खाने पीने के लिए और हालत तो अब यहाँ तक आन पहुँची है कि मेरी माँ के जिसम पर जो कपड़े हैं ना वो भी फट गए हैं जिससे मेरी माँ के जिसम का ना वो हिस्से झलस रहे हैं नज़र आते हैं तो मुझसे देखा नहीं जाता तो चचा कुछ मेहरबानी करें कुछ दे दें हमें वो चच्चा था उसका उसने गालियाँ दी जो उसके मुंह में आया उसने बोला और उसको वहाँ से धुतकार के भगा दिया रोता रोता बच्चा घर जा रहा है कि माँ की हालत नहीं देखी जाती और रिश्तेदारों ने यह हाल किया और रोता रोता जा रहा तो रास्ते में किसी नेक बंदे ने पूछा कि बच्चे रोते क्यों हो क्या मसला हुआ फिर तो उसने सारा किस्सा सुना डाला कि ये माजरा है तो वो कहने लगे कि ज़रा हन मक्का में ना हरम शरीफ में मुहम्मद अलैहि वसल्लम इस नाम का एक शख्स बैठा हुआ है उनके पास चले जाओ वो तुम्हारी जरूर भी ज़रूर मदद करेंगे लेकिन एक बात जहन में रखना वो हमारे धर्म के नहीं हैं, उनका मजहब और है वो खुदा को मानने वाले हैं बच्चा घर गया सारा माजरा सुना डाला और फिर आगे से बताया कि किसी ने बोला कि मक्का में हरम शरीफ के सहन में एक बंदा बैठा हुआ उससे जा के मांगो लेकिन उनका दीन और है उनका धर्म और है तो उसकी माँ जो थी वो कहने लगी ना बेटा उनके पास ना जाना मैंने सुना है जो भी उनके सामने जाता है जो भी उनका चेहरा अनवर देखता है वो अपना दीन भूल जाता है और दीन मुश्फा पे चला जाता है ज़रा उनके सामने ना जाना तो माँ ने रोका लेकिन बच्चा रोका नहीं की हालत देख ही नहीं जा रही थी तो गया और जाकर आका करी मरे ही सलात व सलाम के सामने कहने लगा देखें जी सबसे पहली बात यह है कि मैं आपका दीन कबूल नहीं करूँगा छोटा सा बच्चा है अभी बलोगत की उम्र को चढ़ रहा है शौर की सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं कहने का जी मैं आपका दीन कबूल नहीं करूँगा लेकिन मेरी एक फरियाद सुन लें तो आकर करी मरे ही सला तो सलाम मुस्कुराए फिर फरमाया कि बच्चे बोल क्या बात है तो वो बच्चा बोलने लगा कि घर में फाका है बाप कोई नहीं है सर पे बाप का साया नहीं है और हालत ये है कि खाना पीना तो दूर की बात मेरी माँ के जिसम पर जो लिबास है वो भी जगह जगह से फट गया और जिसम झलसता है तो हुजूर बाग रही सलात वसलाम ने जब यह सुना ना तो अपनी मुजम्मेर वाली चादर उतारी और उस बच्चे के कंधों पे डाल दी कि जा बच्चे ले जा तो वो बच्चा वो चादर लेकर अपनी माँ के पास गया और जाकर कहने लगा कि अम्मी जान ये देखें वो जो सहने मक्का में बंदा बैठा हुआ था ना उन्होंने हमें ये चादर इनायत की है तो माँ डर गई कि ये सामना करके आया कहीं अपना दीन ना छोड़ बैठा हो तो पूछने लगी बेटा दीन तो नहीं उनका कबूल किया कहने लगा नहीं अम्मा मैंने पहले ही जाकर बोला था कि आपका दीन कबूल नहीं करूँगा मैं मेरी सिर्फ फरियाद सुन ले तो वो माँ चीख कर पुकार उठी और बुलंद आवाज से कहने लगे बेटा ऐसे दीन को कबूल कर लेना चाहिए तो अपने तो क्या गैरों पर भी शक्फत फरमाते गए जी गैरों के सर पर भी चादर डालते गए तो बेटा ये तो बहुत मीठा दीन है इसको तो कबूल कर लेना चाहिए इसमें तो दाखिल हो जाना चाहिए दीन तो ऐसे फैला था इस तरह तो नहीं फैला जैसे हम फैला रहे हमारे वाला दीन नहीं मदीने वाले हैं सलात व सलाम का जो दीन है ना उसको फैलाएं उस अमल करें